हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? आई होप सब अच्छे ही होंगे, क्योंकि अभी कोरोना है वो धीरे धीरे कम होता जा रहा है। तो काफ़ी लोगों को कोरोना है वो कम हो रहा है, काफ़ी हद तक कोरोना है वो चला गया है। आज 12वीं के क्लास है वो खुल रहे हैं, सिर्फ 12वीं के। तो आज बच्चे जाएंगे, स्टूडेंट जाएंगे पढ़ने के लिए आज से, क्योंकि कोरोना है वो काफ़ी हद तक कम हो गया है। तो इसलिए गवर्नमेंट ने डिसीज़न लिया है स्कूल खोलने का। स्कूल ओपन हो रही है 12वीं की आज, तो अच्छा है 12वीं की ओपन हो रही है। तो और यहाँ देखिए हमारे बच्चे अभी भी उठ के नाश्ता कर रहे हैं। ये देखिए वेदिका भी अभी उठी है, नाश्ता कर रहे हैं सब। बस बस बस, अभी तो नहलाने का भी बाकी है उन लोगों को। तो मैं काम करके जस्ट अभी बैठी हूँ, थोड़ा थक गई थी, इसी वजह से बैक टू बैक काम किया है। सुबह में पानी आता है तो बैक टू बैक काम करना पड़ता है, तो इसी वजह से थोड़ा सा बैठ गई हूँ। थोड़ा रेस्ट करके फिर मुझे दूध उबालना है। अभी अभी दूध लेके आई हूँ मैं नीचे से। तो चलिए थोड़ा आराम हो गया है, अब दूध उबालने के लिए जाते हैं। लाइट चलो दूध रख दिया है मैंने दूध। और ये देखिए फ्रिज में बहुत सारी बर्फ है वो जम गई है, तो इसको भी मैं बंद करके आज वॉश कर दूंगी। सब चीज़ें निकाल दूंगी और बंद कर दूंगी, तो बर्फ़ है वो मेल्ट होने लगेगा। तो फटाफट से शाम दोपहर तक ये मेल्ट हो जाएगा, तो साफ हो जाएगा। इस तरीके का जो फ्रिज आता है उसमें यही प्रॉब्लम होता है, बहुत ज़्यादा बर्फ़ वो जम जाती है। लेकिन अभी तो नए फ्रिज नए तरीके के आए, जिसमें बर्फ़ है वो जमती ही नहीं है। हम लोग जमाना चाहे तभी जमती है, लेकिन इस तरीके के ये पुराने फ्रिज होते हैं। ये गोदरेज का है, तो इसमें जब ये शिवांशु की है और ये वेदिका की ड्राइंग है। ये आइसक्रीम की ड्राइंग करके इन लोगों ने यहाँ चिपका दी है। ये देखिए, ये लोग वैसे तो बहुत ज़्यादा ड्राइंग करते हैं, लेकिन मैं सारी नहीं चिपकाती हूँ। कुछ कुछ ऐसा लगता है चिपकाने जैसा, वही मैं चिपकाती हूँ। तो फ्रेंड्स, फ्रिज को मैंने खाना बनाने के बाद ऑफ कर दिया था और 2 घंटे हो गए हैं, तो पानी नीचे टपकने लगा है। पूरा बर्फ़ तो नहीं पिघला है, लेकिन अभी थोड़ी देर लगेगी, 2-3 घंटे और मैं रहने दूंगी। तो पानी टपक रहा था, इसी वजह से मैंने सारा सामान अंदर से निकाल लिया है। और ये अंदर ट्रे है, बकेट है, ये सब भी मैं निकाल लेती हूँ। और ये देखिए बर्फ़ थोड़ा थोड़ा सॉफ्ट भी हो गया है, तो 1-2 घंटे के बाद ये अच्छे से निकल जाएगा। और फ्रिज को मैं आगे खिसका के, ये ट्रे है पीछे वाली पानी इकट्ठा होने वाली, वो मैंने निकाल ली है। और उसकी जगह से मैं एक पतीली रख दूँगी, ताकि जो ट्रे है पीछे वाली उसको भी मैं धो सकूँ। तो ये देखिए एक पतीली है वो मैंने रख दी है पानी अंदर इकट्ठा होने के लिए, इस तरीके से। तो अभी मैं बर्फ़ है वो निकाल लेती हूँ। अभी 2 घंटे के बाद मैं यहाँ फिर से आई हूँ फ्रिज के पास। तो सारी ट्रे, बकेट, सब्जी वाली वो भी मैंने निकाल के अभी अच्छे से धो देती हूँ। फिर बाद में फ्रिज को धोऊंगी, और तब तक ये सारी चीज़ें वो सूख जाएंगी। तो विम जेल का ही मैं यूज़ करती हूँ कुछ भी धोने का हो तो आप लोगों ने देखा होगा मैं कुछ भी धोती हूँ, सिंक, किचन वगैरह, इस तरीके की चीज़ें वगैरह, तो मैं इसी का ही यूज़ करती। इसमें नींबू आता है, तो कुछ भी ज़िद्दी दाग होता है तो वो भी चला जाता है इस एक ही चीज़ में। तो काफ़ी सारी चीज़ों का यूज़ ना करते हुए मैं इसी का ही यूज़ करती हूँ। और बहुत सारा ज़िद्दी दाग होता है तो उसके लिए विनेगर या एक नींबू आप लोग यूज़ कर सकते हैं, इससे ज़िद्दी से ज़िद्दी दाग भी चला जाता है। लेकिन मेरा इतना गंदा नहीं है, इसी वजह से मैं विम से ही सारी चीज़ें धो देती हूँ। तो ये सब मैं धो देती हूँ, फिर बाद में जो बर्फ़ है वो मैं निकाल लेती हूँ। तो ये देखिए बर्फ़ अभी सॉफ्ट हो गया है, नीचे से उखड़ने लगा है। ये देखिए पूरा
पूरा पिघला नहीं है और कुछ कुछ जो पार्ट है वो मैं तोड़ देती हूँ। तो ये देखिए ये कितना सारा बर्फ़ हो गया है। ये 1 महीने का ही है, फिर भी ये 2 पर है फ्रिज रखा हुआ, फिर भी ये बर्फ़ है वो बहुत ज़्यादा जम जाता है। इस तरीके का पुराना फ्रिज होता है, इसमें यही प्रॉब्लम होता है, बर्फ़ है वो जम ही जाती है। और नए वाले फ्रिज है उसमें ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आता है। वो ट्रे के ऊपर भी बहुत सारा बर्फ़ जमा हो जाता है, तो मैंने निकाल लिया है। और ये देखिए फ्रिज को साफ़ करने के लिए भी मैंने विम जेल लिया है, थोड़ा सा ही लिया है, ये देखिए थोड़ा सा मैंने लिया है और पानी अंदर डाल दिया है। इससे हमारा फ्रिज है वो बहुत अच्छी तरीके से धुल जाता है फ्रेंड्स। तुम अंदर फ्रीज़र में भी अच्छे से मैंने घिस दिया है और पूरा का पूरा फ्रिज में मैं अच्छे से अप्लाई कर देती हूँ ये विम जेल को। और थोड़ी देर के लिए छोड़ दूँगी 5 मिनट तक के लिए, तो ये छोटे मोटे जो दाग होते हैं वो निकल जाएगा। वैसे मेरा फ्रिज में कम से कम महीने में तो मैं धो ही देती हूँ। वैसे महीना तो लगता ही है, हफ्ते में तो ये नहीं धो पाते हम लोग, क्योंकि बहुत सारे काम होते हैं हमारे और बार बार क्या सामान निकालना धोने के लिए। और वैसे भी मेरा फ्रिज है वो गंदा नहीं होती, इसी वैसी कोई चीज़ मैं नहीं रखती। सिर्फ मलाई होती है, दूध होता है, दही होता है, फिर सब्जी होती है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं होता मेरा फ्रिज में। तो ये क्लीन ही रहता है और महीने में तो मैं धो ही देती हूँ, ज़्यादा नहीं होने देती मैं, क्योंकि बर्फ़ है वो ज़्यादा मैं रखती हूँ तो बर्फ़ है वो बहुत ज़्यादा जम जाता है फ्रेंड्स। फिर बाद में निकालने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, पूरा दिन मुझे बंद रखना पड़ता है तभी जाके बर्फ़ निकलता है। इसी वजह से मैं महीने में एक बार धो ही देती हूँ। फिर भी ये बर्फ़ आप लोगों ने देखा कितना जम गया है। और ये देखिए डोर पे इस तरीके की प्लास्टिक की ये रबर की ये पाइप होती है, इसमें बहुत सारा डस्ट है वो जम जाता है, क्योंकि ऊपर का जो ये साइड है वो थोड़ा थोड़ा खुला रहता है। फ्रिज हम बंद रखते हैं लेकिन थोड़ी गैप होती है, आप लोग देख सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके का कुचे से मैंने इसको निकाल लिया है अच्छे से, और कुचा पलट पलट के मैंने अच्छे से निकाल दिया है ताकि अच्छे से साफ़ हो जाएगा। प्लास्टिक की पट्टी में ये डस्ट निकालने के बाद कुचा है वो मैंने फिर से धो दिया था। और ये देखिए डोर पे जो पार्ट बने हैं 3 पार्ट, उसको भी मैंने अच्छे से रगड़ के साफ़ कर दिया है। और एक सूखा कपड़ा लेके फिर से ये सारा जो फ्रिज है सारे पार्ट है उसको सूखे कपड़े से मैंने अच्छे से पोंछ लिया है। फिर बाद में गीला कपड़ा करके मैं अच्छे से पोंछूंगी। गीला कपड़ा करके मैं 2 बार अच्छे से उसको फ्रिज को पोंछूंगी, ताकि कुछ भी डस्ट वगैरह हो, कोई भी दाग या जो मैंने विम जेल का यूज़ किया है उसका भी थोड़ा बहुत जो दाग होता है वो भी चला जाएगा। तो इस तरीके से पानी में डुबो के अच्छे से निचोड़ कर 2 बार मैं फ्रिज को अच्छे से क्लीन करूँगी। एक बार तो मैंने सूखे कपड़े से किया है, लेकिन गीला कपड़ा है उसको थोड़ी देर के बाद पोंछने के बाद फिर से अच्छे से धो के फिर से यूज़ करना है, वरना वही की वही डस्ट है वो अंदर फ्रिज में चली जाएगी, तो साफ़ करने का कोई मतलब नहीं रह जाएगा। इसी वजह से एक पार्ट को क्लीन करके फिर से पानी में धोकर फिर से यूज़ किया है मैंने। और ये देखिए अंदर का फ्रिज मेरा धुल गया है, साफ़ हो गया है। और ये बाहर का जो पार्ट है बाहर की साइड उसको भी अच्छे से गीला कपड़ा करके मैंने पोंछ लिया है। ज़्यादा गीला नहीं, सूखा गीला इस तरीके का जो कपड़ा है वो मैंने करके बाहर की साइड को पोंछ दिया। पूरा गीला रखेंगे तो फिर से हमें सूखे कपड़े से तो पोंछना ही पड़ेगा, इसी वजह से सूखा गीला करके मैंने यहाँ पोंछा है बाहर की साइड को। और यहाँ देखिए ये फ्रिज की जो पीछे की साइड होती है जाली वाली, इसमें बहुत ज़्यादा मकड़ी के जाले वगैरह और कोई भी कचरा हो तो ये इस जाली में आके फंस जाता है, तो इसको भी क्लीन करना बिल्कुल नहीं भूलना। ये जगह भी बहुत ज़्यादा गंदी हो जाती है, तो इस तरीके की कोई भी जाली जैसी जो जगह होती है वहाँ मकड़ी के जाले हैं वो फंस जाते हैं और आसानी से निकलते नहीं हैं। तो इस जगह को भी मैंने अच्छे से पोंछ लिया है, साफ़ कर दिया। और नीचे पानी गिरा था बहुत ज़्यादा, तो पहले मैंने सारे पानी को निकाल दिया, फिर बाद में सूखा कपड़ा करके नीचे की जगह को भी अच्छे से साफ़ कर लिया। और ये देखिए मेरा फ्रिज कितना चमक रहा है, अभी अभी मैंने नया लिया हो वैसा ही ये फ्रिज चमक रहा है। वैसे ये पुरानी स्टाइल का है लेकिन बिल्कुल नया जैसा लगता है। ये इसकी वारंटी है वो बहुत अच्छी दी गई है, इसी वजह से ये बहुत ज़्यादा चल रहा है। इस फ्रिज को 10 साल हो गए लेकिन ये बिल्कुल चमक रहा है। फ्रिज का अंदर का पार्ट वाइट है, लेकिन इसमें कोई भी दाग आप लोगों को दिखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि मैं 2 हफ्ते में या महीने में तो उसको क्लीन कर ही देती हूँ।
तो ये जाली वगैरह जो ट्रे है वगैरह सूख गए थे, तो उसको मैं अच्छे से सेट कर देती हूँ। बिल्कुल सूख गए हैं, ये गीले मैंने नहीं अंदर रखे। तो सब सेट कर दिया और अभी सारा सामान है वो अंदर मैं सेट कर दूँगी। वैसे सब्जियां वगैरह ख़त्म हो गई थी, फिर बाद में मैंने उसको साफ़ किया है। ज़्यादा सामान होता है तो मैं नहीं साफ़ करती हूँ। सामान जो ख़त्म होने को आए फिर बाद में हम धोएंगे तो अच्छा रहता है। तो सब्जियां है वो अब मैं कल ले आऊँगी बाज़ार से, फिर बाद में अच्छे से धो के रख दूँगी। अभी तो कम सामान है। मलाई भी अभी हो गई है, लेकिन उसको भी मुझे अभी घी निकालना है। तो एक कटोरी जैसी मलाई है अभी, तो थोड़ी ज़्यादा होने के बाद मैं घी निकालूँ उसको उसमें से। और यह देखिए ये कप स्टैंड है वगैरह मैंने ऊपर रख दिया है अच्छे से। तो अभी मेरा सामान है वो अंदर से भी सेट हो गया है और ऊपर से भी सेट हो गया है। तो फ्रेंड्स, मेरी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा।